अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी को हमारे चैनल ऐप ज्ञान में। मैं हूं निशाद। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसे ऐसे कमाल के रिंगटोन के बारे में। दोस्तों आप सुनते सेट कर लेंगे। दोस्तों रिंगटोन कौन यूज़ करे, सिंपली आप जिसके भी पास फ़ोन वगैरह आप सभी रिंगटोन लगाते हैं। लेकिन दोस्तों आज आपके लिए ऐसा कमाल का रिंगटोन ढूंढ कर लिया, जिस रिंगटोन को अगर आपने अपने फ़ोन में सेट कर लिया, आप जैसे सुनेंगे आप तुरंत ही आप 100% आप सेट करने के लिए जानेंगे। आपके पास आपके फ्रेंड हो, गर्लफ्रेंड हो, जो भी अगरम बगरम दोस्त वगैरह हो, आपसे जीलस फील करेगा कि ऐसा रिंगटोन तूने कहाँ से सेट किया, मेरे को भी ला के दे। तो दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग रिंगटोन होने वाला, आप भी वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए ताकि आपको भी जाके मालूम हो सके। और किस तरीके से रिंगटोन सेट करूँगा बिल्कुल फ्री में आपको सेट कर पाओगे, इस वीडियो को उम्मीद से आपको बताऊँगा। तो दोस्तों ये बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आप जो हमारे वीडियो देख रहे हो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हमारे वीडियो को कर दीजिए लाइक, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं सिंपली जल्दी से सब्सक्राइब कर देना, और सब्सक्राइब करके साइड में एक घंटे का बेल आइकन ऑल में जरूर दबा के रखना है। कोई भी हेल्प या इन्फॉर्मेशन वगैरह चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट जरूर करना, नाइस वीडियो है नाइस रिंगटोन। तो दोस्तों अभी मैं इस फ़ोन से आपको दिखा देता हूँ किस तरीके का कमाल का रिंगटोन आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए कौन सा ऐप है मैं आपको आखिर में बताऊंगा। सबसे पहले इस ऐप का लोगो कुछ इस तरह का आएगा, टॉप 100 रिंगटोन। जैसे मैं ओपन करूँगा, ओपन कर लेने के बाद अलाउ वगैरह मांगेगा, सिंपली आपको अलाउ वगैरह कर देना है। और कर देने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। दो ऑप्शन मिलेगा, मोर और एक मिलेगा स्टार्ट। तो सिंपली स्टार्ट पे जैसे क्लिक कर दूंगा, और स्टार्ट पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों कितना ज़बरदस्त रिंगटोन है। एक आपको इधर से प्ले करूँगा, ये बॉलीवुड का रिंगटोन तो सोरो ये। वाओ, तो दोस्तों आपने सुना कितना ज़बरदस्त है। आपको बहुत सारा हॉलीवुड बॉलीवुड सबको एक ऐप के अंदर हज़ारों कैटेगरी का आपको रिंगटोन मिल जाएगा। बहुत ही कमाल का रिंगटोन है, आप बिल्कुल आसानी से आपके फ़ोन में सेट कर पाओगे। तो दोस्तों सेट करने के लिए जो साइड में 3 डॉट मिलेगा, जो भी आपको पसंद आया साइड में 3 डॉट का ऑप्शन देख रहे हो, 3 डॉट पर क्लिक कीजिए। और क्लिक करने के बाद दोस्तों देखते हो सेट रिंगटोन। जैसे सेट रिंगटोन में आप टैप कर देंगे दोस्तों, ये सेट और सेट रिंगटोन पर जैसे टैप करने के बाद दोस्तों ये आपके फ़ोन में बिल्कुल सेट हो 100% सेट हो जाएगा। तो दोस्तों कौन सा ऐप है, जैसे मैंने बताया था आपको, इधर प्ले स्टोर में सिंपली चले जाना। अपने प्ले स्टोर में चले जाने के बाद तो दोस्तों प्ले स्टोर में चले जाने के बाद दोस्तों आपको क्या सर्च करना पड़ेगा, आपको इधर टाइप करना पड़ेगा TOP टॉप 100 रिंगटोन। दोस्तों जैसे आप सर्च करेंगे टॉप 100 रिंगटोन करके जैसे सर्च कर लेंगे दोस्तों, आपके सामने कुछ इस तरह का ऐप आ जाएगा। तो बहुत सारा ऐप आ जाएगा, 1 2 3 4 नंबर जो ऐप का लोगो आएगा दोस्तों, अब देख लो ये ऐप का लोगो है। 10T मतलब 10,000 से भी ज़्यादा लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। और जो दोस्तों देख सकते हो 3.7 स्टार रेटिंग है, बिल्कुल फ्री ऐप है। आप इधर से यूज़ कीजिए, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद ऐप रहेगा, आप ज़रूर यूज़ कीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी दोस्तों ज़रूर शेयर करना। तब तक के लिए बाय बाय, अलविदा।